पूरे दिल्ली में हम 380 झीलें बना रहे हैं, लेक्स। दिल्ली धीरे धीरे झीलों का शहर कहलाएगा। पूरी दिल्ली के अंदर आप जहां भी जाओगे आपको झीलें दिखाई देंगी, खूबसूरत आसपास लैंडस्केपिंग दिखाई देगी। अभी जितनी झीलें, 26 झीलें बन के तैयार हो गई हैं। इन झीलों में मैं कई झीलों पे होके आया। अब वहाँ पे इतनी हरियाली है झीलों के चारों तरफ, इतना खूबसूरत वातावरण है, इतनी शुद्ध हवा है। वहाँ पे दूर दूर से पक्षी आने लगे हैं और आसपास का पूरा, जैसे द्वारका की मैं झील पे गया था, 5 मीटर पानी ऊपर आ गया है। वहाँ पे वाटर टेबल का 5 मीटर पानी ऊपर आ गया है।